नमस्कार, दिस इज शिल्पा सिंह राजपूत। नमस्ते गाइस, दिस इज कृष्णकांत सिंह। वेलकम बैक टू आवर चैनल शिल्पा व्यूज। तो गाइस कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत बढ़िया होंगे, तंदुरुस्त होंगे, मस्त होंगे, झक्कास होंगे। तो गाइस आज एक और हम आप लोगों के साथ वीडियो लेके आए हैं। इस वीडियो का नाम है कराची हेलीकॉप्टर टूर। हेलीकॉप्टर से कराची का टूर करने वाले हैं। कराची का पहले भी हमने बहुत सारे वीडियो किया है और आप लोगों ने उसको बहुत पसंद भी किया है। तो आई होप आप लोग ये वीडियो भी पसंद करोगे, और अभी से ही पसंद आ रहा है तो प्लीज़ एक लाइक कर देना। और 4K अल्ट्रा HD वीडियो है ये। जिस चैनल से ये वीडियो है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आप ज़रूर उनके चैनल को चेकआउट करना। काफ़ी अच्छी कराची की इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाई हैं इन्होंने, और उनमें से एक दो पे तो हमने ऑलरेडी रिएक्शन कर भी दिया है। और भी आपको देखनी हो तो बताना। डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी, डिफेंस एरिया है ये। हाँ हो सकता है। हाउसिंग अथॉरिटी फेज 8। ये सी तो नहीं है ना, ये कुछ और है। ये सी है, पता नहीं यार, लेकिन ब्रिजेस बने हुए हैं और ये छोटे छोटे आइलैंड जैसे। ब्रिज नहीं है ये, वो है नेट टावर। किससे आता है नेटवर्क? पागल हो गया, ब्रिज नहीं दिख रहा तुमको नीचे? चश्मा नहीं लगाया तुमने? शट अप। क्योंकि रिसेंटली यहाँ बिल्डिंग है। बिल्डिंग स्टार्ट हो गई यहाँ पर। वाह, स्विमिंग पूल भी है। हेलीकॉप्टर बहुत नीचे उड़ रहा है। ये स्विमिंग पूल होटल भी है, है। कोई अच्छा होटल है। है ये होटल नहीं है, डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी है। होटल है। पहले ऐसे घर होते थे, अब ऐसे बने। यहाँ पर भी मतलब रेत देखने को मिलती है। वाओ, दिस इज सो ब्यूटीफुल। इस जगह पे तुम जा सकते हो, खड़े हो बंडल आइलैंड। इसकी भी कोई स्पेसिफिक वीडियो हो तो बताना गाइस, मजा आएगा पूरा अच्छे से एक्सप्लोर करने में। सकते हो। यार मतलब बहुत बड़ा है ये। हाँ, कोई आइलैंड है ये, आइलैंड जिसको बोलते हैं। देखना ना, यहाँ पे पेड़ पाड़ भी है, मतलब जंगल भी है पूरा। पॉल्यूशन को दूर करने के लिए बहुत सही है। ये भी फेज 8 था। ये तो वो सी वाला एरिया है जहाँ से आई थिंक इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होता है। यहाँ पे भी ग्रीनरी है, लेकिन कुछ कुछ जगह पे मतलब ऐसा पूरा ऐसे वाइट। ये थोड़ा रेगिस्तान मतलब डेजर्ट टाइप वाला एरिया है ना। ये तो वो बन रहा है, बे ऑफ कराची ऐसा समथिंग कुछ है ये। सड़कें काफ़ी बड़ी बड़ी है, काफ़ी सारे लेन्स है इसमें, है ना। रोड का काम अच्छा है एक तो। फिलहाल तो ये जो एरिया दिखा रहे हैं काफ़ी खाली एरिया है, बिल्कुल भीड़ भाड़ वाला इलाका नहीं दिख रहा है। सिटी नहीं है ये, सिटी से ये डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी है और भी डेवलप हो रहा है ये जगह। ये वही बीच है जो देखा हमने है ना? देखा था। और कितना खाली दिख रहा है अभी, है ना। उस दिन कितना भरा हुआ था। वो तो ओकेजन था, कोई कौन सा ईद था। ईद के टाइम का था वो। सब छुट्टी होती, कोई नहीं आता है। क्लिफ्टन बीच सी व्यू। लेकिन थोड़े थोड़े मेरे को दिख रहे हैं। आज तो बीच में मतलब ये जो सी है उसमें भी ज़्यादा वो नहीं है, लहर है। यहाँ
काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज और ये सब भी होंगे ना पास पास इसकी में। वजह से थोड़ा थोड़ा कचरे दिख रहे हैं मेरे हाँ को। ये पानी भी तो आ रहा है बीच बीच में कहीं कहीं से। ऊँट घूम रहे हैं वहाँ पे, कोई भी और यहाँ गाड़ी की हो, जो मिट्टी है वो ब्लैक हो गई है ना। वहाँ का कोई भी गाड़ी हो या फिर मतलब ऐसा कुछ ट्रैवल करने वाला हो, उसको इतना डेकोरेट करके रखते हैं ना। मतलब यहाँ पे इंडस्ट्री वेस्ट भी आ रहा है कहीं कहीं से। ऐसा लग रहा है मुझे। क्लिफ्टन बीच सी इसका तो हम डेडिकेटेड वीडियो देख चुके हैं। ये पानी बहुत कम हो गया पता है। वही जो आज के रियल दिन- घर बना है वो वहाँ पे है, उसके बीच में देखो कहीं कहीं पे पानी है, फिर थोड़ा सूख गया है, फिर पानी है। मतलब पानी कम हो रहा है, पानी का लेवल धीरे धीरे कम हो रहा है। या फिर ऐसा हो सकता है कुछ इंडस्ट्री वेस्ट आ रहा हो। मतलब अब तुम खुद सोचो कि अगर पूरा प्रॉपर सी देखना है तो तुमको वहाँ 2 किलोमीटर से यहाँ तक चल के आना पड़ेगा। कराची हार्बर। ये क्या है वाह, ये क्या चीज है? पता नहीं। ये तो कभी देखा नहीं। वाह, ये कोई रोड बन रहा है या रास्ता बना गाइस हुआ है? इसके बारे में जरूर कमेंट सेक्शन में बताना कि ये क्या चीज है। नीचे लिखा है ना कराची हार्बर। तो नाम से कुछ पता चलता है क्या? कुछ बना रहे हैं ये लोग आई थिंक यहाँ पे। एक दुबई में ऐसा ही बना हुआ है। हाँ, वो हाँ, क्या वही। बोलते हैं उसको। और यहाँ पे टावर्स वो लगे हुए हैं। और कुछ शिप्स भी दिख रही है मुझे। ऑब्वियसली वो यहाँ पे काम हो रहा है तो यहाँ पे भी कुछ बड़ा बन रहा है, आई एम श्योर। ये यहाँ से पूरा इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होता है। बंदरगाह बोलते हैं ना इसको, बंदरगाह। हार्बर, ये वही एरिया तो नहीं है कौन सा एरिया? जहाँ से आदान प्रदान होता है? हाँ बंदरगाह बोलते हैं ना। चाबहार है वहाँ पे, चाबहार कराची में है क्या? पोर्ट जिसको बोलते हैं। सब कंटेनर में सामान आते हैं भर भर के। यहीं से पूरे कंट्री में डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। मनोरा, मनोरा बीच। ये कोई और बीच है। हाँ बीच। कितने सारे बीच होंगे ना कराची में? टोटल कितने बीच है ये भी कमेंट सेक्शन में बताना। और ये एक बीच से मेन कराची में जाने के लिए बाई शिप जाना पड़ता होगा, ब्रिज बना होगा। हैं? बीच है ना ये। अच्छा हाँ बीच है। बीच है, ये आइलैंड जोला है। है। वो पहले था हाँ एक लेकिन island। बट ये एक आइलैंड टाइप ही जैसा नहीं लग रहा, क्योंकि इस साइड भी सी है, उस साइड भी सी है। इसलिए तो मैं ऐसे गलत फहमी हुई। दोनों साइड सी है। ये क्या है? ओह मकबरे, नहीं इसको क्या बोलते हैं? कब्र। मनोरा बीच। यहाँ का पानी क्लियर है। बहुत क्लियर है और यहाँ से डायरेक्ट सिर्फ बादल ही दिख रहे हैं सी के बाद, कुछ भी नहीं। बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ जा सकते जहाँ हैं पे या लोगों नहीं के जा रिच सकते? नहीं होती ना ज़्यादा, वहाँ का एरिया तुम्हें साफ ही दिखाई देगा। है तो सही लोगों की रिच। लोग हैं लेकिन कंपनियां इंडस्ट्रीज नहीं है ना इधर। हम्म। यहाँ सही है ना यार, अगर यहाँ पे अगर कोई घर वर हो तुम्हारा। हाय मैं तो समंदर सही के बताऊं, मैं रोज बाहर सब इसको देखती ही रहूं सुबह उठ के। और समुद्र के पास जो घर होते हैं ना, वहाँ पे तुम ये समझ लो बहुत हवा चलती है वहाँ पे, ठंडी ठंडी। पहले रंग कराची भी दिखाएंगे। मुझे फैमिली एरिया में तो अलाउड नहीं होना है ऐसा शूट करना।
उस तरफ खेती दिख रही है। खेत है, जंगल है? खेत, हाँ वही जंगल है। लेकिन जिन लोगों का यहाँ घर है ना, घर नहीं होगा ये, पक्का रिजॉर्ट, गेस्ट हाउस ऐसे कुछ होगा। ये घर कौन बनाएगा ऐसे जगह पे? खतरा भी तो रहता है ना ऐसी जगह पे। लेकिन घर ही लग रहे हैं, देखो तो लोग जो है तो कुछ लोग ऐसे बनाते भी तो हैं और काम भी चल अरे ये टूटा हुआ है, मतलब लाइक कंस्ट्रक्शन आधे तो टूटे हुए हैं यार, ऐसे घर बने और गिरे हुए हैं, देखो पूरे। इसका क्या हिस्ट्री हो सकता है? मुझे लगता है कि ऐसी जगह पे तो घर बनाना भी सेफ नहीं है इतना भाई पास तो मैं कह समुद्र रही के। हूँ कभी भी कुछ, क्योंकि जो समुद्र होता है उससे कम से कम 1 से 1.5 किलोमीटर दूर ही रहना चाहिए। ये तो जस्ट 2 कदम दूर है। क्योंकि इसकी लहरें 1 किलोमीटर आगे भी जाती है, कभी पीछे भी आती है, तो वो चलता रहता है। हल्का सा भी तूफान आएगा तो पानी आ जाएगा पूरा। कराची पोर्ट ये है, वो कुछ और था यार। मतलब यहाँ पे देखो ना, ऐसे लिखा हुआ तो है। कराची पोर्ट है तो वो भी कोई पोर्ट ही था ना। वो तो कराची, हाँ के नाम से बताना उसका ये सब कुछ। ऑयल वाली वो खड़ी थी ट्रेन, मालगाड़ी कहते हैं। अभी मैं भी जल्दी ट्रेन में ट्रैवल करने वाली हूँ। अब आए ये मेन सिटी। क्लिफ्टन, ये सी व्यू नहीं, क्लिफ्टन एरिया है। हाँ तो क्लिफ्टन का जो वो था ना सी व्यू, वही उसके पास की सिटी है ये प्रॉपर सिटी है। अब थोड़ी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स दिख रही हैं अच्छी खासी, नहीं? यहाँ पे डेजर्ट भी है, यहाँ पे पता है? हैं? देखो ना है क्या, ये नहीं दिख रहा है इस साइड, राइट साइड पे मुझे तो ये पानी जैसा दिख रहा था। पूरा डेजर्ट है। और यहाँ गर्मी भी बहुत पड़ती है, लोगों ने ये भी कहा था, यहाँ गर्मी भी बहुत कराची में गर्मी तो समथिंग थोड़ा दुबई का फील आता है। अगर समुंदर नहीं हो तो एक दुबई का फील आता है थोड़ा बहुत ही देख कर ना। और यहाँ पे फिर वही है सिटी है तो फिर गर्मी होगी। और दूसरी बात क्लिफ्टन बीच, सी व्यू और बीच और सी व्यू में फर्क है। बीच तो नहीं लग रहा। बंजारे में शॉप से समुंदर होगा पीछे साइड होगा ना, इस साइड पे हेलीकॉप्टर नहीं दिख रहा अभी। हाई हो गया शायद से। इसका आर्किटेक्चर कितना मस्त है। अभी नई बिल्डिंग नहीं आप देखा पंखा? इंडस्ट्रियल वेस्ट है ये। उससे बहुत हार्मफुल होता है पता है, जैसे कि उससे जो फिश वगैरह होती है वो भी सब मर जाती है। पर ये दुनियादारों को इंडस्ट्री भी तो जरूरी है ना एम्प्लॉयमेंट के लिए। तो क्या कहना चाहोगी? तो मैं ये कहना चाहूँगी गाइस, हमने पूरा ओवरव्यू से कराची देख लिया। पूरा नहीं देखा, कुछ कुछ पार्ट आई इसमें बहुत सारी चीजें मिसिंग थी। और कौन सी चीजें मिसिंग थी आप लोग बताइए। और कराची बहुत लोग तो ऐसे भी बताएंगे कि इसमें कराची का इतना % ही हिस्सा दिखाया गया, तो इसमें कितना % हिस्सा दिखाया गया वो जरूर बताना कमेंट करके। और ये भी बताना जो जो हमारे डाउट्स है वो भी क्लियर करना, जो हमने वीडियो के दौरान ही पूछ लिया, ताकि मतलब क्योंकि इसका बैकग्राउंड में तो कुछ था नहीं, तो हम उस टाइम में बात कर सकते हैं। हमने पूछ लिया कि क्या क्या डाउट है, तो वो आप लोग क्लियर कर देना। अगर आपने वीडियो देखी होगी तो बता ही दोगे। क्रेसेंट बेक कराची ऐसे समथिंग कुछ डेवलप हो रहा था, तो शायद वो जो बिल्डिंग दिखी थी मैंने बोला था वही है कि नहीं है। और दूसरा वो कुछ इस टाइप का दिख रहा था, बनाया था पत्थरों से, जहाँ पे अभी पोर्ट वाला हमारा आर्गुमेंट भी हो गया था कि वो पोर्ट है कि नहीं है। तो गाइस वीडियो बहुत अच्छी थी और एक बहुत अच्छा वे था कि ऊपर से देखने का, और ऊपर से काफी अच्छा और खूबसूरत लग रहा था देखने में। और एक आइलैंड है, वो कितना दूर है कराची से, आप लोग गए हो या नहीं गए हो ये भी जरूर और जो बताना आइलैंड वहाँ section पे में। है कुछ कुछ, और वो आइलैंड किस तरीके से कनेक्टेड है, ब्रिज के थ्रू कनेक्टेड है या फिर शिप से जाना पड़ता है, है। बताना जरूर हाँ कमेंट सेक्शन में। तो गाइस ये थी आज की वीडियो। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी, और पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको एक लाइक जरूर करके जाना, कमेंट करके ज़रूर अपने ओपिनियंस बताना। और हमारा एक और भी चैनल है कृष्णा व्यूज़ के नाम से, आप उसको भी चेकआउट कर सकते हो। काफ़ी अच्छी तादाद में आपको वहाँ वीडियोस मिल जाएंगी। फिर मिलेंगे हम आपको ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड स्टे हेल्दी गाइस। नमस्कार।